जोर से बारिश हो रही गुजरात में। आप आज हमारे स्कूल में छुट्टी भी पड़ गई है। देखो गाइस, बिजली का वैसे देखो आधा टायर तक पानी जा चुका है गाइस। तो देखो अभी वो कितनी उधर से हाँ यहाँ पे जो कितना सारा पानी भर गया है। ऐसा आपको तो लग रहा है हम सेब बनाते ना, वही मिल जाएगा भाई घर से पानी का। ऐसे देखो इधर आधा टायर भर चुका है। इतनी बकरियाँ करा कर गया। ये देखो ये ले